आज मैं लाया हूँ दुनिया की बेस्ट एयरलाइन का लैंडिंग व्यू। दुनिया का सबसे बड़ा जहाज हो रहा है, मेरे पीछे देख सकते हैं। एमिरेट्स हो रहा है, ये लंदन से हो रहा है। सुबह सुबह का टाइम है। 4 इंजन वाला, आपको पता है दुनिया की जो बेस्ट एयरलाइन है वो एमिरेट्स है। 4 इंजन डबल डेकर, ऊपर भी आदमी बैठते हैं, नीचे भी। आज आपको इसकी लैंडिंग चेक करवाता हूँ। देख सकते हो दुनिया की बेस्ट एयरलाइन की लैंडिंग, एमिरेट्स एयरबस A380 की। लंदन से आ रहा है दुबई लैंडिंग के लिए। दुनिया की बेस्ट एयरलाइन